الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین و حضرات مسلمان کسی قوم یا کسی نسلی یا وطنی گروہ کا نام نہیں ہے مسلمان ہونے کے معنی یہ ہیں کہ آپ نے کچھ حقائق کو تسلیم کر لیا ہے اور آپ اس کے لیے تیار ہو گئے ہیں کہ اگر وہ حقائق عملی زندگی میں کچھ تقاضے کرتے ہیں تو انہیں پورا کیا جائے گا اس لیے ہر مسلمان کی پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے اسلام کا شعور حاصل کرے انسان اگر کسی چیز کا مکلف ہوتا ہے اس پر کوئی ذمہ داری عائد کی جاتی ہے تو اسی لیے عائد کی جاتی ہے کہ وہ ایک باشعور مخلوق ہے وہ اپنے آپ کو بھی پہچانتا ہے اور اپنے خارج کی دنیا کا بھی شعور رکھتا ہے اس کو ایک عقلی وجود دیا گیا ہے اور اس کا ایک اخلاقی وجود بھی ہے وہ چیزوں کے اچھے اور برے ہونے کا فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اسی طریقے سے جو حقائق اس کے سامنے آتے ہیں ان میں بھی امتیاز کر سکتا ہے یہ بتا سکتا ہے کہ ان میں سے کون سی چیز علم و عقل کے تقاضوں کے مطابق ہے اور کون سی چیز نہیں ہے تو پہلی ذمہ داری ہر مسلمان کی یہ ہے کہ وہ جیسے ہی شعور کی عمر کو پہنچے تو یہ خیال نہ کرے کہ میں مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوا ہوں اور بس جو اب مجھے تعلیمات حاصل ہو گئی ہیں یہ کافی ہیں بلکہ شعوری طور پر اپنے ایمان کی تجدید کریں اور ایمان کی تجدید کے لیے پہلی بنیادی چیز یہ ہے کہ وہ دین کا ضروری علم حاصل کر لیں یعنی اگر ہم اپنی زندگی میں قدم رکھتے ہیں تو کتنے حساس ہوتے ہیں زندگی کے تقاضوں کے پیش نظر جو ضروری علم حاصل ہونا چاہیے وہ ہم حاصل کریں گے ہر ماں اس کے لیے اہتمام کرتی ہے ہر باپ اس کے لیے اہتمام کرتا ہے کہ ان کے بچے اس ضروری علم سے محروم نہ رہ جائیں جس پر ان کی زندگی کا انحصار ہے یہ جو عام طور پر کہا جاتا ہے کہ کسی بچے کو 12 سال کی تعلیم اس کے والدین اور اس کا معاشرہ دیتا ہے اور اس تعلیم کی بنیاد اس اصول پر رکھی جاتی ہے کہ آگے کی زندگی میں جو مسائل بھی اس کو پیش آنے والے ہیں ان میں انتخاب تو اس کا حق ہے لیکن ضروری ہنر اس کو معلوم ہونے چاہیے مثال کے طور پر ہم پاکستان میں جب اس موضوع پر گفتگو کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس کو ریاضی سے سائنس سے واقف ہونا چاہیے اس کو مثال کے طور پر انگریزی زبان آنی چاہیے اس کو اردو زبان آنی چاہیے ان کا فیصلہ بچہ نہیں کرتا بلکہ ہم یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ ضروری ہنر اس کو ہوں گے اس کے بعد وہ آگے کوئی انتخاب کر سکے گا تو ایسے ہی شعور کی عمر کو پہنچنے کے بعد ہر مسلمان کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ ضروری علم کیا ہے جو اسے لازماً حاصل کرنا ہے یعنی جس سے کوئی مفر نہیں ہے وہ ہر مسلمان کو ہونا چاہیے یہ ضروری علم بنیادی طور پر دو چیزوں ایک یہ کہ آپ میں سے ہر شخص کے پاس اللہ کی کتاب موجود ہے اور ہر مسلمان اللہ کی کتاب کا مخاطب ہے یہ کسی خاص گروہ کے لیے نہیں ہے یہ صحیح ہے کہ اس کے علمی اور اعلیٰ سطحی مباحث کے لیے علم کی ایک خاص سطح چاہیے لیکن اس کے میسج کو سمجھنے کے لیے اس کی بنیادی تعلیمات کو سمجھنے کے لیے یہ ضرورت نہیں اگر قرآن مجید کا سادہ ترجمہ بھی ایک مرتبہ کوئی شخص زندگی میں پڑھ لے تو اللہ کی کتاب سے پھر جملہ واقف ہو جاتا ہے وہ بنیادی پیغام جو قرآن مجید میں دیا گیا ہے اس میں اس کو کوئی کام نہیں رہتا وہ توحید کے معاملے میں وہ آخرت کے معاملے میں بالکل واضح ہو جاتا ہے اور اس کو یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ مذہب یا دین کا اصلی مقصود کیا ہے وہ کون سی چیز ہے جس کو مخاطب کر کے مذہب چاہتا ہے کہ انسان ایک دوسرا رول اختیار کرے دوسرے یہ کہ بہت مختصر طریقے پر
तीन बुनियादी तौर पर तीन क्या है। मैं यस करता रहा हूं और मैंने इसके बहुत तफसील से लिखा भी है कि दीन का पूरा कंटेंट दो हिस्सों में तकसीम है, एक ईमान व अखलाक के मबाइस है और दूसरे शरीयत या कानून है। कुरान मजीद अपनी इस्तलाह में एक चीज को अल-हिकमत कहता है और दूसरी को अल-किताब कहता है। इन दोनों के मजमूए से जो जरूरी अहकाम या अकायद मुतरतब होते हैं वो मैंने अपनी किताब अल-इस्लाम में बयान कर दिए। यानी असल दीन वो है, मीज़ान में उसकी इल्मी तफसीलात है जो आम आदमी की जरूरत नहीं होती। कुरान मजीद का सादा तर्जुमा और किसी भी साहिब इल्म जिस पर आपको एतमाद हो उसके फहम के मुताबिक आप दीन की बुनियादी चीज़ें समझते हैं, ये आपको मालूम हो जाएगा कि ये वो दीन है जिसको मैं मुसलमान होने की हैसियत से इख्तियार कर रहा हूँ। अब उसके बाद दूसरा मरहला ये होगा कि उसके बारे में कुछ सवालात होंगे, कुछ चीज़ों के बारे में जहन में इश्काल पैदा हो जाएगा, आपके गिर्द व पेश में उलमा ज़ुहमा जो बातें कर रहे होंगे उनसे कुछ चीज़ें सामने आएंगी। तो वो फिर एक इल्म का सफ़र है, जितना जितना किसी शख्स का उसके साथ ताल्लुक़ होगा या जितनी दिलचस्पी होगी वो अपने इल्म में इजाफा करता रहता है और ये ज़िंदगी में कभी ख़त्म नहीं होना चाहिए। यानी पहली चीज़ जो हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है वो ये एक मरतबा कुरान मजीद का तर्जुमा, अगर वो अरबी से वाकिफ़ है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं तो अब दुनिया की हर ज़ुबान में तर्जुमा हो चुका है, एक मरतबे कुरान मजीद का सादा तर्जुमा और इस्लाम का इंतहाई मुख्तसर तारुफ़, यानी जिसमें कोई मबाहिस और इल्मी नौयत की चीज़ें ना हो, बस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम हमको किन चीज़ों को मानने के लिए कह के गए हैं और क्या कुछ करने के लिए कहते हैं पूरे दीन। और वो मैंने आपसे इसके इतना मुख्तसर है कि जब मैंने उसको तमाम इस तरह की तफसीलात से मुजर्रद करके बयान किया है तो बहुत ही छोटे साइज के ऊपर कोई 150 सफ़े की किताब है गालिबन, उसमें बयान हो गया है। इसमें कोई बहुत वक्त भी नहीं लगता। ये काम हर मुसलमान को ज़िंदगी में ज़रूर करना चाहिए। शऊर की उम्र को पहुँचने के बाद अपने बच्चों को भी इसकी तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए और ख़ुद भी इस निसाब से गुजर जाना चाहिए। ये बुनियादी चीज़ है। मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि इसके आगे की मनाज़िर आप ज़िंदगी भर तय करते रहते हैं और जितना किसी शख्स को किसी फ़न से दिलचस्पी होती है उसके लिहाज से वो इल्मी मबाइस में आगे तरक्की भी करता है। मुख्तलिफ पहले इल्म की तशरीहात हैं, ताबीरात हैं, उनसे भी बहुत लोगों को दिलचस्पी होती है, लेकिन वो फिर इल्मी सफ़र है, यानी वो आपके ईमान और यकीन का सफ़र नहीं होता, वो आपका इल्मी सफ़र को जारी रखिए, ज़िंदगी भर जारी रखिए। उसमें दर्जात भी होंगे, यानी ऐसा नहीं होगा कि हर आदमी हर जगह का मुसाफिर होगा, कुछ लोग कहीं ठहर जाएंगे कुछ कहीं ठहर जाएंगे, लेकिन खुदा की बारगाह में निजात के लिए और जवाबदेही के लिए जितनी बात आपको लाजमन मालूम होनी चाहिए वो उतने से मालूम होगी। इसको आप निसाब समझ लें कि यह मुसलमान को दीन का इल्म इतना इल्म ज़रूर हासिल करना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि इस इल्म से जब आपको ईमान हासिल हो जाता है, यानी आपको मालूम हो जाता है कि अब ये वो दीन है जिसको मैं शौरी तौर पर मानता हूँ। एक तो ये मानना है कि हम मुसलमानों के घर में पैदा हुए इसकी मान रहे हैं, लेकिन जब आपको ये एहसास हो जाता है कि अब मैं इसको शौरी तौर पर मानता हूँ, मैंने इसको कबूल कर लिया है, तो फिर ये आपका ईमान आपसे कुछ तकाजे करता है। इनमें से दो तकाजे वो हैं जो हर हाल में किए गए हैं। एक ये कि आपको अब अच्छा अमल करना है, यानी ये महज मान कर रख देने की चीज़ नहीं है, इसमें जो दावत दी गई है वो खुदा की जन्नत को हासिल करने की दावत है। इसमें असल मसला मौत का मसला था, इसमें ये हकीकत हमारे इल्म में आई है कि ज़िंदगी मौत पर ख़त्म नहीं हो रही, इसके बाद एक नई दुनिया वजूद में आने वाली है। ये मालूम हुआ है कि वह दुनिया अवधि दुनिया होगी, ये तो 60 साल 70 साल 100 साल कितना जी रहे, लेकिन जो आने वाली दुनिया है उसका ऐश ऐशे दवाम है, उसमें मौत पर भी मौत बाकी हो जाएगी। उसमें उस परवरदिगार ने जिसने ये दुनिया बनाई है हमारे लिए आँखों की क्या ठंडक रखी है
वो खुद ये बयान करते हैं कि उसका तुम यहां तसव्वुर ही नहीं कर सकते। उस दुनिया में इंसान को क्या नेमतें हासिल होंगी, क्या मकासिद होंगे, आगे की क्या मनाजिर होंगी, उनका यहां अंदाजा नहीं किया जा सकता। लेकिन सबसे बड़ी चीज ये है कि उसका जब तारुफ कराते हैं अल्लाह ताला, तो दो बातें कहते हैं। एक ये कहते हैं कि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, वहां न कोई माजी का पछतावा रहेगा ना मुस्तकबिल का हमेशा, और उसमें क्या कुछ मिल जाएगा, वलकुम फिया मा तश्तही अनफुसुकुम, ख्वाहिश इधर पैदा होगी उधर पूरी होगी। इससे आगे कोई तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि वो क्या ऐश होगा और उसकी क्या नौइयत होगी। जन्नत के लिए आपको अपने आप को तैयार करना है, और ये बुनियादी चीज है। यानी मजहब का असली हदफ ये है, वो असल में ये पैगाम पहुंचाने के लिए आया है। पैगंबर इसके लिए लोगों को बेदार करते हैं, और ये कहते हैं कि वहां इंतखाब उसी सूरत में होगा जब तुम अपने अमल को पाकीजा बनाओ। इलम की पाकीजगी पर मैं इससे पहले गुफ्तगू कर चुका, अमल को भी पाकीजा बनाओगे ईमान के बाद। अब ये नहीं है कि आप इत्मीनान के साथ बैठ जाएं कि अब मैंने कुछ पढ़ लिया है और जेब में डाल के रख लिया है, नहीं, अब आपको जिंदगी में दाखिल होना है। ये दीन आपको जिंदगी से निकालता नहीं है, जिंदगी में दाखिल होना है, उसमें कारोबार करना है, उसमें लोगों से मिलना है, उसमें घर बसाना है, उसमें रिश्ते बनने हैं, माँ बाप के रिश्ते हैं, बहन भाइयों के रिश्ते हैं, बीवी और शौहर का रिश्ता है, उसमें हुकूमत सियासत बहुत से मराहल आने हैं। इंसान को कहाँ क्या किरदार अदा करना है कुछ नहीं कहा जा सकता। जहाँ पर भी वो उनको किरदार अदा करने के लिए उठेगा, उसको अखलाक के आला तरीन मैार को अपना कर बनाना है। और मैंने ये इससे पहले अपनी एक गुफ्तगू में बयान किया था कि बुनियादी अखलाकियात क्या है, वो कुरान मजीद ने एक आयत में समो दी है, सारी की सारी बता दिया है कि तुम्हारा मुस्बत हदफ ये होना चाहिए कि तुम लोगों के साथ घर में, बाहर, वतन में, कहीं और चले गए हो, हर जगह जहां मामला पड़े अदल में, अपने तमाम रिश्तों में पहला तकाजा तुमसे ये है कि इंसाफ के मुकाम पर खड़े हो। और इसमें ये मालूम है आपको कि कुरान मजीद ने कितनी शिद्दत के साथ मुख्तलिफ जगहों पर इसकी तलकीन की है। दूसरे ये कि आप एहसान की जगह हासिल करें, यानी सिर्फ यही नहीं कि दूसरे का हक दे दें, बल्कि आगे बढ़कर इशार करें, क्योंकि अच्छी जिंदगी, खूबसूरत जिंदगी बाहमी इशार से वजूद में आती है। जब आप अपनी कोई चीज़ दूसरे के लिए छोड़ देते हैं, जब उसके लिए आगे बढ़कर कोई काम करते हैं, तो एहसान करें, वही अख्तियार करें। और अदल और एहसान का जो सबसे अहम दायरा है, फिर ये बताया है कि वो तुम्हारे आयजा और रबा का दायरा है, यानी बीवी है, बच्चे हैं, बहन भाई हैं, गिरदोपेश का माहौल है, उसमें जो हुकूक कायम होते हैं वो अदा करो। इस तरह से वह एक छोटी बहदत से, एक छोटे यूनिट से साले माशरत पैदा होना शुरू हो जाती है, अच्छी माशरत पैदा होना शुरू हो जाती है। और मनफी चीज़ें भी बयान कर दी हैं, वो भी तीन ही हैं, यानी किसी का हक तलफ नहीं करना चाहिए, किसी की जान, किसी के माल और किसी की आबरू के खिलाफ कोई ज्यादती नहीं होनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी को बयान किया था कि अल मुस्लिम मन सलम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान होता ही वो है कि जिसके हाथ और जिसकी ज़ुबान से दूसरे लोग बिल्कुल महफूज रहे। तो किसी हाल में भी किसी के खिलाफ किसी ज्यादती का इर्तकाब ना हो। और आखिरी चीज़ ये कि खुदा ने जो जिनसी मामलात में एक पर्दा डाला है, वो कभी ना उठाया। तो ये वो चीज़ें हैं कि जिनको बुनियादी अखलाकियात हैसियत हासिल, इन अखलाकियात में आला मरतबा हासिल किया जाए, इसके आला मकाम पर पहुंचा जाए, ये एक मुसलमान का हदफ होना चाहिए। इसके साथ जो दूसरी चीज़ें हैं वो ज़िम्मी है, यानी बदन की पाकीज़गी है, खुरोश की पाकीज़गी है, इसी तरीके से आप इबादत करते हैं। लेकिन एक अहम तरीन चीज़ वो है, इसी वजह से हुज़ूर ने यह इरशाद फरमाया है कि बोइस्तो ले उतम्मिम मकारिम अल-अख़लाक़, मेरी तो पैदाइश, मेरी बेसती इसलिए हुई है कि मैं अखलाक को उसके आला मकाम पर पहुंचा दूं। इस तरह से आप अच्छे अमल को, ईमान का जो पहला तकाजा है वो अच्छा अमल है, अच्छा अमल इख्तियार करते हैं। अच्छे अमल की कुछ तफसीलात भी हैं, लेकिन मैंने बुनियादी बात आपकी खिदमत व्यर्थ कर दी। ये पहला तकाजा है। दूसरा तकाजा ये है कि आपने एक हकीकत को पा लिया है,
यानी एक ऐसी बात आपको मालूम हुई है जिस पर इंसानियत के मुस्तकबिल का इंसार है। मौत का मामला किसी पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी का मसला नहीं है, ये पूरी इंसानियत का मसला है। इसके बारे में आपके इलम में ये बात आ गई है कि ये ज़िंदगी का खात्मा नहीं है, तो इस राय को अपने गिरदो पेश के माहौल में आम करते हैं। ये जिम्मेदारी नहीं डाली गई आम आदमी पर तो वो ईरान तुरान में जाए और जाकर ये पैगाम पहुंचाए, नहीं, आपका एक माहौल है, उस माहौल में आपको बुराई का नकीब बन के रहना चाहिए और जहाँ कहीं बुराई देखें उसके बारे में शाइस्तगी और तहजीब के साथ तवज्जो दिलानी चाहिए। इसी चीज़ को कुरान मजीद अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर से ताबीर करता है। भलाई की बातें जो सब जानते हैं, अच्छाई की बातें जिनसे हर शख्स वाकिफ है, जिनके लिए किसी मजहबी इस्तदलाल की जरूरत नहीं होती, जो इंसानियत का मुश्तरक सरमाया है, झूठ नहीं बोलना, बदध्यानती नहीं करनी, किसी को धोखा नहीं देना, किसी को जुल्म नहीं करना, ये वो चीज़ें नहीं है जिनके लिए कोई इस्तदलाल करने की जरूरत है। ये तो असल में पूरी इंसानियत की मीरास है। इनकी तरफ अपने गिरदो पेश के माहौल में लोगों को मुतवज्जे किया जाए और इसी तरीके से बुराई की चीज़ें, तलफी है, ज्यादती है, किसी का हक मारना है, झूठ बोलना है, मिलावट करना है, ये जितनी बुराइयाँ हम अपने माशरे में देखते हैं, इन सब के मामले में लोगों को तवज्जो दिलाई जाए कि वो इनसे अपने आप को बचाने की कोशिश करें। तो ये ईमान का अमल के बाद दूसरा तकाजा, ये वो दो तकाजे हैं कि जिनसे किसी मुसलमान को भी कोई इस्तिस्ना हासिल नहीं, यानी अमल करना है इसलिए कि अमल मुअत्तल करके तो इंसान खत्म हो जाता है। आप जिंदगी के जिस शोबे में भी खड़े हैं वहाँ मजहब आपसे तकाजा करेगा कि अपने अमल को पाकीज़ा बनाइए, आपके अमल में कोई आलूदगी नहीं होनी चाहिए। शैतान वो आलूदगी पैदा करे तो फौरन उसको साफ करने की कोशिश कीजिए। जिसको कुरान मजीद कहता है ना कि अहले ईमान तायबीन होते हैं, यानी वो जैसे कि हम रोज़ाना अपना घर साफ करते हैं या अपना बदन साफ करते हैं, इसी तरह अपने आप को साफ करते रहते हैं। जिसके बारे में मैंने अर्ज़ किया था कि जब आप रात के वक्त बिस्तर पर लेटते हैं तो पहला काम यही करना चाहिए कि चंद लम्हों के लिए रुक कर एक नज़र अपने दिन पर डालें, यानी अपनी तरबियत का इससे कोई अच्छा तरीका अभी तक याद नहीं हो सकता। एक नज़र डाल लें कि आज सुबह उठने के बाद बिस्तर तक आने में मैंने क्या किया और मेरे अमल में कितनी पाकीज़गी रही और कहाँ कहाँ मैंने अपने आप को आलूदा किया। ये एहतसाब आहिस्ता आहिस्ता आलूदगी को कम करता जाएगा और पाकीज़गी को बढ़ाता चला जाएगा। तो अच्छा अमल और अपने गिरदो पेश के माहौल के बारे में हर वक्त मतलब रहना, ऐसा ना हो कि बुराई मेरे गिरदो पेश के माहौल में फैलती चली जाए। और मैंने अर्ज़ कर दिया है कि यहाँ मजहबी बुराइयाँ ज़ेर बहस नहीं हैं, ये वो चीज़ें हैं जिनके बारे में हम सब वाकिफ़, हम सब जानते हैं। और इसी तरीके से आपके बच्चे हैं, आपके घर वाले हैं, उनको उस बुनियादी हकीकत से जिसका इल्म आपने हासिल कर लिया है आगाह करते हैं। मैंने ये गुजारिश की कि जब आपने दीन का बुनियादी इल्म हासिल कर लिया और उसके नतीजे में आपके ईमान की तजदीद हो गई, यानी मालूम हो गया कि आप मुसलमान हैं, आपने उन हकायक को मान लिया, तो ये दो तकाजे, अमल साले जिसको कुरान कहता है अच्छा अमल और दूसरों को अच्छी बात की नसीहत या बुराई के बारे में तवज्जो दिलाना, अपने दायरे में, अपने करीबी माहौल में, इससे आगे की कोई जिम्मेदारी आम आदमी का नहीं, वहाँ आप ये काम करते रहें, तो ये दो तकाजे तो हर वक्त हैं। ये जंगल में भी हैं, आरिफ व आमी से भी हैं, छोटे से भी हैं, बड़े से भी हैं, हर हाल में। इसके बाद तीन ऐसी चीज़ें हैं जिनको हमारी जिम्मेदारी बना दिया गया है लेकिन वो हर वक्त पेश नहीं आती, उनके मौके होते हैं, वो आती हैं। उनमें से जो पहली चीज़ है वो ये है कि बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है आपके लिए जो आपका वतन है या जहाँ आप काम कर रहे थे या जहाँ रहते थे वहाँ दीन पर अमल करना या दीन का इजहार करना नामुमकिन बना दिया जाता है, नामुमकिन बना दिया जाता है। मुश्किल तो हर जगह होती, मुश्किल ज़ेर-ए-बहस नहीं है।
यानी आप अपने दीन को जाहिर करने की पोजीशन में मिल जाते हैं दुनिया में। अब आप इससे ज़्यादा वाकिफ नहीं है, लेकिन प्रोसिक्यूशन के ऐसे दौर रहे जिसमें सोसाइटी दीन इख्तियार करने की इजाज़त भी नहीं देती थी। हुक्मरान जब खुद को दीन कबूल कर लेते थे तो अगले दिन आप सबको भी वही दीन कबूल करना होता, ये सूरत हाल रही है। अगर आदमी अपने बातिन में अपने ज़मीर में ये महसूस करता है कि मुझसे जो तकाजा किया जा रहा है ये ठीक नहीं है, हकीकत कुछ और है, मुझे उसको इख्तियार करना है और उसके इजहार का मौका भी नहीं दिया जा रहा, तो कुरान मजीद फिर ये आपसे कहता है कि फिर वहाँ पड़े नहीं रहना चाहिए। खुदा की दुनिया वसी है, फिर उस वहाँ से निकल जाने की कोशिश करनी चाहिए। ये चीज़ है जिसको हिजरत कहा जाता है, यानी जब प्रोसिक्यूशन हो आपके लिए दीन का इजहार नामुमकिन बना दिया जाए, तो इसमें फिर बहुत सख्ती के साथ ये फरमाया है कुरान मजीद में कि अगर फिर भी पढ़े रहोगे और कोशिश भी नहीं करोगे। एक चीज़ तो ये है कि दौरे हाजिर में चूँकि ये नेशनल स्टेट का एक फितना पैदा हो गया और इसमें पासपोर्ट और वीज़े और इस तरह की चीज़ें वजूद में आ गई, तो कमोबेश नामुमकिन भी हो गया बाज़ लोगों से निकलना। लेकिन वो ज़माना भी था कि जब इसका कोई मसला नहीं था, आप रात में दिन में अपना साजो सामान उठाते थे और निकल जाते थे। तो अल्लाह ताला ने बड़ी बशारत दी है कि अगर कोई आदमी ये फैसला कर लेगा कि मुझे प्रोसिक्यूशन से बचने के लिए, मजहबी जबर से बचने के लिए किसी दूसरी जगह जाना है, तो मैं उसके लिए रास्ते खोल दूँगा। इसकी बशारत भी दी है, इसकी तालीम भी दी है। लेकिन ये मालूम है कि दौरे हाजिर में तो ये बहुत कम हो गई सूरत हाल। दुनिया में ये अमूमी उसूल तस्लीम कर लिया गया है कि किसी पर मजहबी जबर नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को इंसान का बुनियादी हक मान लिया गया है। लेकिन ये आज की दुनिया की बातें हैं। ज़ाहिर है कि जब मजहबी तालीम दी जा रही थी उसमें दुनिया को बड़ा सफ़र अभी तय करना था। ये मलेशिया यहाँ मैं रहता हूँ, ये आपके इलम में है कि 14वीं सदी में जब यहाँ इस्लाम आया है तो अरब ताजर आए हैं और सुल्तान मलाका के सुल्तान मुसलमान हो गए, अगले 24 घंटे में पूरी कौम भी मुसलमान हो गई। यानी वो ज़माना वही था। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मले कौम इस्लाम और मले होने को मुतरादिफ समझती है, यानी अगर आप मुसलमान हैं तो आप मले हैं, और अगर आप मले हैं तो आपको मुसलमान होना चाहिए, और अगर आप मुसलमान नहीं हैं तो आप मले नहीं रहे। ये पसमंदर है उनका, ज़हनी पसमंदर, क्योंकि वो ऐसे ही मुसलमान हैं। तो इस वजह से वो ज़माना भी रहा है, अब ये ज़माना नहीं है। इस पर खुदा का शुक्र करना चाहिए। दौरे हाजिर में जो बड़ी नेमतें इंसान को मिली हैं उनमें एक नेमत ये भी है कि आप आज़ादी के साथ आप जिस दीन को चाहे इख्तियार करें, जिस दीन को चाहे छोड़ दें। अगर कुछ जबर है तो हमारे माशरों में है, बाहर के माशरों में कमोबेश खत्म हो गया है। तो इस पर अल्लाह का जितना भी शुक्र किया है कम है, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि बाज़ मौक़ों पर ये सूरत पैदा हो जाती है। हमारे ज़माने में भी मिसाल के तौर पर कम्युनिस्ट इंकलाब के बाद बहुत जगहों पर ये सूरत पैदा हो गई लोगों के लिए, तो उसमें अल्लाह ताला ये हुक्म देते हैं। यानी ये नहीं कहते कि आप जथे मनज़म करके जिहाद शुरू कर दें, ये कहते हैं कि आप निकल जाए। अब ये सवाल पैदा होता है कि अगर निकलने की भी कोई सूरत ना हो और इजहार की भी कोई सूरत ना हो तो फिर भी बड़ी बशारत दे रही है। फरमाया कि फिर जाहिर में जो जी चाहे कहते रहो, तुम्हारे बातिन में अगर दीन है और तुम अपने बातिन में इसको कबूल कर चुके हो तो मैं क़यामत में उसे कबूल कर चुकी हूँ, और ये मामूली बात नहीं है। यानी इसको बाकायदा कुरान मजीद ने खुद बयान कर दिया और ये कहा कि अगर ऐसी सूरत पैदा हो गई है तो फिर मैं सिर्फ तुम्हारे बातिन से ताल्लुक़ रखता हूँ, जाहिर में अगर तुम कुफर की बात भी कह रहे हो तो ये मेरे नज़दीक कोई चीज़ नहीं, मैं तुम्हारे बातिन की बुनियाद पर तुम्हारे फैसले को कबूल कर लूँगा। इल्ला मन उकरिया व कल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान, मजहबी जबर तुम पर करके तुम्हें इस्लाम के या दीन के इजहार से रोक दिया गया लेकिन तुम्हारा दिल ईमान पर मुतमइन है, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये मेरे लिए काफ़ी, मैं इसकी बुनियाद पर जन्नत का फैसला कर दूँगा। तो हिजरत के मामले में ये चंद बुनियादी चीज़ें, इनकी कुछ तफसीलात भी हैं जिनकी तरफ मैंने तवज्जो दिला दी है कि ये तकाजा भी कभी कभी पैदा हो जाता है। इसी तरह का एक दूसरा तकाजा है जिसको कुरान मजीद कहता है, ये क़याम बिल किस्त, यानी हर मुसलमान को हर हाल में पूरी दुनिया से मुतल्लिक ठीक इंसाफ पर कायम रहना और ठीक इंसाफ की बात करना, क़याम बिल किस्त इसको कुरान मजीद ने ताबीर किया।
और कुरान की दो सूरतें, एक सूरह निसा और एक सूरह मायदा, उसमें सूरह निसा ने इनफरादी ज़िंदगी से मुतल्लिक इसकी हिदायत की है, और जिन लफ्ज़ों में की है उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितनी शिद्दत है इसमें। ईमान वालों, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिल्किस्त, यानी खुदा के लिए हक की गवाही देते हुए सच्चाई और इंसाफ पर कायम हो जाओ, खड़े हो जाओ उस पर। खा ये इंसाफ की गवाही तुम्हें अपने अपने आप के खिलाफ देनी पड़े, खा अपने वालदैन और अज़्ज़ा अक़रबा के खिलाफ देनी पड़े। ये मौके आ जाते हैं, यानी वो मौका होता है, घर में आते हैं, ये कारोबार में आते हैं, ये सियासत में आते हैं, ये माशरत में आते हैं, कि जब आपके सामने एक चैलेंज होता है, अब आपसे तकाज़ा किया जा रहा है कि आपको सच्चाई और हक की बात कहनी है, हो सकता है माँ के खिलाफ कहनी पड़े, हो सकता है बाप के खिलाफ कहनी पड़े, तो कुरान मजीद ने गिन के बता दिया है कि ईमान अगर कबूल किया है तो ऐसी कोई सूरत अगर ज़िंदगी में पेश आ जाए कि तुमसे ये तकाज़ा किया जाए कि सच्चाई क्या है, तो ये तुम्हारा दीनी फ़र्ज़ है, जिम्मेदारी है कि तुम कायम बिल्किस्त हो के इसकी परवाह किए बगैर कि ये गवाही मुझे मुतासर करेगी, मेरी माँ या बाप को मुतासर करेगी, मेरे ख़ानदान को मुतासर करेगी, ये गवाही दो। और फिर इज्तिमाई ज़िंदगी से मुतल्लिक सूरह मायदा में इसी चीज़ को दोहराकर कहा है कि सिर्फ इतना ही नहीं है कि ये अपने इस दायरे में दो, बल्कि अगर कौमी हैसियत से ये दूसरों के बारे में, गैर मुस्लिम है दुनिया बहुत सी अकवाम है, वहाँ देनी पड़े। उसमें भी फरमाया कि ला यजमन्नकुम शनान कौमिन अला अल्ला तादिलू यदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़्वा, ईमान वालों हक के लिए गवाही देने वाले बन के खड़े हो जाओ, किसी कौम की दुश्मनी भी तुम्हें इस पर आमादा न करे कि तुम इंसाफ के खिलाफ कोई बात कहो, इंसाफ की बात कहो, यही तकवा है और इसी का सिला जाता है। तो ये क़याम बिल्किस्त का तकाजा है हिजरत के बाद, जो कभी पेश आ जाता है, ऐसे मौके होते हैं। ये बताया गया है कि जब तुमने ईमान कबूल किया तो एक मुसलमान की हैसियत से तुम्हें कायम बिल्किस्त होना है, इंसाफ पर कायम होकर जिंदगी बसर करनी है, वो खा इंफरादी दायरे में हो या इज्तमाही दायरे में, हर जगह तुमसे ये तकाजा है। दोनों आयात को कभी कुरान मजीद में निकाल के पढ़िए, मीज़ान में भी जहाँ मैंने ईमान के तकाजे बयान किए वहाँ नकल कर दी है, तो आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि कुरान मजीद के जिन मकामात में मालूम होता है कि आखिरी अल्फाज सर्फ कर दिए अल्लाह ताला ने कि ये हर हाल में होना है। इसकी रोशनी में आप देख भी सकते हैं कि हमारी इस वक्त की इंफरादी और इज्तमाही ज़िंदगी में ये तकाजा कैसे नज़रअंदाज होता है। और आखिरी चीज़ वो दीन की नुसरत है, यानी आखिरी ज़िम्मेदारी ये है कि अब आपने ईमान की तजदीद कर ली, दीन का ज़रूरी इल्म हासिल कर लिया, आप आम हालात में अच्छा अमली करते हैं और अगर कोई आलूदगी हो जाती है तो उसको दूर करते रहते हैं, अपने गिर्द पेश में अज़्ज़ा अक़रबा में भी भलाई और सच्चाई की बात फैलाते रहते हैं, और उसके साथ ये चीज़ें भी आपने पूरी कर ली हैं, यानी दिल को दिमाग को तैयार कर लिया है कि अगर कभी ऐसी सूरत होगी कि मुझे अपने दीन के लिए अपनी जगह छोड़नी पड़ी तो मैं छोड़ दूँगा, और इसी तरह से कायम बिल्किस्त भी है। लेकिन एक और चीज़ है जिसकी तरफ निगाह उठा के देखिए, वो ये कि ये जो दीन कबूल किया आपने, इसको कोई मसला तो दरपेश नहीं, इसको कई मसाइल दरपेश हो सकते हैं, ये बैसियत मजमू गलत इंटरप्रेट हो रहा है, ये लोगों तक नहीं पहुंच रहा, इसके मामलात को खुद मुसलमान अपने किरदार से खराब कर रहे हैं, इसको जानने वाले सोसाइटी में ख़त्म होते जा रहे हैं, इसकी कोई इबादतगाह मौजूद नहीं, यानी दसियों मसले हो सकते हैं कि जो अब हमारे ज़ाती मसले नहीं बल्कि उस दीन से मुतल्लिक मसाइल हैं। इसमें हमारा ये ईमान हमसे तकाज़ा करता है और हम पर ये जिम्मेदारी डालता है कि आप इसमें दीन की मदद करें। अब जाहिर है कि आम आदमी से जो तकाज़ा किया गया है वो ये नहीं है कि वो इनिशिएटिव लेंगे, ज़रूर आगे बढ़ेंगे, कहीं से आवाज़ आएगी, यानी कोई आदमी हो सकता है कि यह आवाज़ बुलंद करे कि दीन को सही तरीके से पेश नहीं किया जा रहा, या दीनी तरबियत नहीं हो रही, या हमारे बच्चों के मामलात ऐसे हो गए हैं कि जिनमें जो ज़रूरी उनको इल्म मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा, या ऐसे तालीमी इदारे नहीं हैं कि जिनमें हम ठीक तरह से तालीम पा रहे, कोई भी ज़रूरत है दीन के हवाले से,
और आप मुतमिन हो गए हैं कि ये जरूरत है, ये फिर वाकई जरूरत है, यानी यहां पहला इत्मीनान होना चाहिए। ये नहीं कि कोई आवाज उठी और आप उठ खड़े हो गए, नहीं, पहले इत्मीनान होना चाहिए कि वाकई जरूरत है। तो फिर अल्लाह ताला ये कहते हैं कि इसकी मदद करो। ये मदद इंसान ने अपने हालात के लिहाज से करनी। हो सकता है कि कोई आदमी एक अच्छा कर्मा कह के मदद कर दे, हो सकता है कि कोई माली ताउन करके मदद कर दे, हो सकता है कि कोई दो चार घंटे देकर मदद कर दे। तो आपने देखना है कि क्या ये चीज़ ऐसी है जिसमें फिर वाकई दीन की मदद की ज़रूरत है, और क्या मैं कुछ इस्तेदाद रखता हूँ या रखती हूँ कि मैं इतनी मदद कर सकता हूँ। ये वो चीज़ है जिसको नुसरत कहा जाता है। आम तौर पर इसके लिए बहुत सी दूसरी ताबीरें इख्तियार करके इस पूरे मसले को लोगों ने उलझा दिया है। ये बड़ी सादा सी बात है, जब भी आप दुनिया में जी रहे हैं तो कहीं ना कहीं से दीन की किसी ज़रूरत के लिए आवाज़ आएगी। यानी अब तक 14 सदियों में कोई एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा जहाँ कोई ना कोई ज़रूरत फिरदो पेश में मौजूद ना हो। आप तक वो पहुँच गई, दो आवाज़ें पहुँच गई, चार पहुँच गई। इतनी सी बात ही कर लीजिए, यानी एक दिन मोहल्ले में अचानक ये उठे और उन्होंने कहा कि भाई हम लोग 5 वक्त नमाज पढ़ना चाहते हैं, यहाँ तो कोई छोटी सी मस्जिद भी नहीं। तो ये देखिए, ये दीन की ज़रूरत है, सामने आ गई, आप मुतमिन हो गए कि मस्जिद बननी चाहिए यहाँ पे। तो फिर अल्लाह ताला ये कहते हैं कि ईमान का तकाजा ये है कि आप इसमें मददगार हो गए, मददगार। कोई फ़र्द उठ खड़ा हुआ है, वो आपको किसी चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाता है और ये कहता है कि ये दीनी ज़रूरत है, आइए सब मिलकर इसको पूरा करते हैं, क्या आप मेरी मदद करें, मैं इस तरह इसको पूरा करना चाहता हूँ। कोई शख्स भी ये बात कह सकता है, आपका इत्मीनान हो गया। तो अल्लाह ताला इसके लिए बड़ी दिलनवाज अपील करते हैं, वो ये कहते हैं कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू कूनू अंसार अल्लाह। जब ऐसी कोई आवाज़ आ जाए जहाँ दीन की कोई ऐसी ज़रूरत हो और आपका इत्मीनान हो गया कि ये दीन की ज़रूरत है, जब अल्लाह का पैगंबर होता है तो फिर तो इत्मीनान ही इत्मीनान होता है। लेकिन उनके बाद आपको इल्म व अक़ल की रोशनी में फैसला करना है, क्या फिर वाकई यहाँ ज़रूरत है। आप मुतमिन हो गए, आपका एतमाद हो गया, तो फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि ये मेरी मदद है। यानी वो ये नहीं कह रहा है कि ये महज दीन की मदद, कहते हैं ये मेरी मदद है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कूनू अंसार अल्लाह, ईमान वालों मेरे मददगार, अल्लाह के मददगार बन के खड़े हो जाओ। क्योंकि जो उन्होंने दुनिया में स्कीम बनाई है उसमें बहुत सी चीज़ें इंसानों के जरिए से हासिल करनी, यानी उनको किसी मदद की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बड़ा दिलनवाज उसलूब है। और इसमें जो खर्च किया जाता है, यानी एक तो आम जिंदगी में एक अच्छा अमल है कि आपको गरीबों पर, अपने अज़्ज़ा अकरबा पर खर्च करना है, उसको बुनियादी अखलाकियात में शामिल किया गया है। जो खर्च इस मामले में किया जाएगा, ख़्वाह वो आपने वक्त सर्फ किया है या आपने रुपया सर्फ किया है, कोई सलाहियत सर्फ की है, जो कुछ भी आप इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं कि ये मेरे ऊपर कर्ज है। यानी ये मुझे आपने कर्ज दे दिया है, और बस अंदाज़ा कर लीजिए कि इस कायनात का परवरदिगार ये कह रहा है कि ये मेरे ऊपर कर्ज है, वो कैसे लौटाएगा इसको। तो ये दो चीज़ें जो हैं, इनको अल्लाह ताला ने खुद अपने साथ खास कर लिया है। जैसे इबादात में कहा है ना कि सब इबादात तुम करते हो लेकिन रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूंगा, इसी तरह दीन की नुसरत के बारे में भी ये फरमाया है कि वो दीन की नहीं, मेरी नुसरत है, मेरी नुसरत है। अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि ये मेरी मदद है जिसके लिए मैं तुम्हें बुला रहा हूँ, और जो कुछ भी तुम इस मामले में करोगे वो मेरे ऊपर कर्ज है। यानी मैंने ये लिख लिया, और जो कुछ भी तुम तवक्को कर सकते हो कि जैसे इस कायनात, यानी इंफाक के बारे में जो है ना, आम जो हम लोगों पर अज़्ज़ा अक़रबा पर खर्च करते हैं, किसी गरीब की मदद करते हैं, उसके बारे में भी फरमाया है कि उसको मैं कई गुना बढ़ा दूंगा क़यामत में। तो ये उससे आगे की चीज़ है, ये गोया खुदा ने अपने ऊपर कर्ज करार दे दी है, मैं वापस करूँगा, और जैसे करूँगा हमारी आंखें ठंडी होंगी। इससे दीन की नुसरत का ये तकाजा है जिसके तहत हम दीनी काम करते हैं, जितने भी करते हैं। यानी और कोई लंबी चौड़ी इस्तलाहात की ज़रूरत नहीं है, ये बड़ी सादा सी बात है कि आपको अपने गिर्द पेश के बारे में हसास रहना चाहिए कि क्या दीन की कोई ज़रूरत तो नहीं है कि जिसमें मैं कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। और ऐसी किसी चीज़ पर मुतमिन हो जाए तो फिर इस जज्बे के साथ उसमें जो कुछ भी कर सकते हैं कहें कि ये मैं असल में अल्लाह की मदद कर रहा हूँ, और इस में जो कुछ मैं दूंगा वो मेरे परवरदिगार ने अपने ऊपर कर्ज ठहरा दिया है। ये बशारत है जिसके साथ
दीन की नुसरत के इस तकाजे को कुरान मजीद ने बयान किया है। मैंने बहुत मुख्तसर तरीके से एक इजमाल के साथ उन जिम्मेदारियों की वजाहत कर दी है जो ईमान लाने के बाद या ईमान का शऊर हासिल करने के बाद हम सब पर आयद हो जाती है। इन मारूजात पर गौर कीजिए, मैंने मुख्तलिफ जगहों पर इनको वजाहत से बयान भी कर दिया है। अगर आप दीन हक के उनवान से मीज़ान का मुकदमा देखेंगे तो उस तक खात्मे में भी ये सब बयान हो गए हैं, और अगर आप ये चाहेंगे कि इसको ज़रा और माल के साथ देखें तो हमारी दावत के ज़रिए उनवान मकामात पे जो मेरा एक मज़मून है उसमें भी मैंने इसको बयान कर दिया। यानी तहरीरी सूरत में भी ये दो जगह मौजूद है, इसको आप पढ़ भी सकते हैं और दूसरे लोगों तक भी पहुँचा सकते हैं और इसकी शर्ह वजाहत भी कर सकते हैं। इस वक्त मैंने मुख्तसर तरीके से इसे आपके सामने बयान कर दिया है। मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे कि हम अपने इस ईमान की जिम्मेदारियों को समझें और इन तकाजों को पूरा करने के लिए अपने आप को तैयार करें। अकूल हो कौली आला वस्तग़फिरुल्लाह। जज़ाकअल्लाह गांधी साहब, किसी के ज़हन में कोई सवाल हो तो कर सकते हैं, हमारे पास तब्दार में है सवाल आपके लिए। सवाल यहाँ ऑस्ट्रेलियन कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, यहाँ पे कुछ जगहों पे मुसलमानों ने मस्जिद बनाने का प्लान, तो वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी ऑस्ट्रेलियन कम्युनिटियों ने बहुत अपोज किया और वहाँ पे नहीं बनाने दी। मेरा एहसास इसमें इस सिलसिले में ये कि चूंकि हमारी रेपुटेशन इतनी ख़राब है तो दे आर अफ्रेड के जो बाकी दुनिया में हो रहा है हम यहाँ भी मस्जिद के बाद फिर वही इशू हो जाएगा। और यहाँ पे ऐसी मॉस्क हैं जो कि अंडर सर्वेलेंस हैं इंटेलिजेंस एजेंसी से, बिकॉज उनको पता है कि जुमे के खुतबे में इस तरह की इंसाइटिंग और इन्फ्लेमेटरी बातें की जाती हैं। तो ऐसे सूरतों में मैं ये समझता हूँ कि हमें शायद इस वक्त हिकमत का तकाजा ये है कि मस्जिद बनाने पर इसरार इस तरह नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोकल लोग हैं उसके बहुत अगेंस्ट हो जाते हैं। आपका इस बारे में क्या कमेंट है? हर कम्युनिटी को अपने मुकामी हालात के लिहाज से देखना चाहिए। अगर आप लोगों की राय ये हो कि इस्लाम ने ये लाजिम नहीं कर दिया आपके ऊपर, आप कोई जगह मुंतखब करके वहाँ भी नमाज पढ़ सकते हैं। किसी घर के अदालत महाम ने फरमाया था कि मेरी बेसत के बाद ये बड़ी अल्लाह ताला ने हिदायत की हुई है कि सारी ज़मीन को मस्जिद बना दिया है, इस वजह से आप जहाँ भी नमाज पढ़ेंगे अल्लाह उसको कबूल करेगा। कोई फितना किसी जगह पैदा नहीं करना चाहिए, और जब आप किसी मुल्क में रहते हैं तो उसके कवानीन की लेटर और स्पिरिट में पाबंदी करें। ये इस्लाम का तकाज़ा है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप असल में ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के मुजरिम होंगे, और ये कोई मामूली दर्जे की चीज़ नहीं। और कुछ सवाल? इसी सवाल से आगे रिलेटेड है कि यहाँ पर दिल का मस्जिद के प्रोजेक्ट चले, कॉन्जुगेशन पे आप करते हो तो कुछ करते हो, लेकिन सेग्रीगेशन बहुत है, ग्रुपिंग बहुत है, फिर आपका क्या रोल बनता है कि आप उसको किस तरह मेंटेन करें? क्योंकि ऐसे प्रोजेक्ट पर जाके फिर आप लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हो कि आप पूरा कर भी रहे हो लेकिन फिर लोग अपने अपने तरफ निकल जाते हो। जब ये अंदाज़ा हो कि कोई चीज़ फितने का बायस बन रही है, मुसलमानों में तफरीक का बायस बन रही है, तो दीन की नुसरत का कोई और काम देखना चाहिए, उसमें माजरत कर देनी चाहिए। मुसलमान को किसी हाल में ना कानून शिकन होना चाहिए और ना फितना पैदा करने वाला होना चाहिए। दुनिया के अंदर अमन, सलामती, मोहब्बत और इत्तेहाद के अलम बरदार बन के रहिए। जहाँ कहीं करीब में भी ऐसी कोई चीज़ गुजर रही हो बस दूर चले जाना चाहिए उससे हर जगह। यानी मैं तो दुआ करता हूँ कि ऐसी सूरत पैदा हो कि दुनिया में अमन और सलामती की नुमाइंदा कम्युनिटी मुसलमान कम्युनिटी समझ लें, और ये उस वक्त तक नहीं होगा जब तक आप इस चीज़ को नहीं समझ लेंगे कि जब आप किसी सरजमीन पर कदम रखते हैं तो असल में आप एक मीसाक में बन जाते हैं। और अल्लाह ताला ने जो बड़े जराइम बयान किए हैं, यानी कबीरा गुनाह बयान किए हैं, उनमें एक ये भी है कि आप अपने अहद को तोड़ो, ये किसी हाल में नहीं होता चाहिए। उसके लफ्ज़ और उसकी रूह में पाबंदी करें। कानून ये खुदा का हुक्म है, यानी ऑस्ट्रेलिया का कानून भी जिस वक्त आप उसमें दाखिल हो जाते हैं फिर वो खुदा का हुक्म बन जाता है। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो यहाँ पर लोग टैक्स के मामले में कहते हैं कि जो ऑस्ट्रेलियन टैक्स है और इसको टैक्स जो है वो अब जाने में चोरी कर लें,
जब आपने ये फैसला कर लिया कि आप इस मुल्क में रहेंगे तो आपका फर्ज है कि आप रियासत को टैक्स दें, ये रियासत का हक है कि वो आपसे इसका मुकाबला करें। इसके जवाब में वो आपको बहुत कुछ दे रहे हैं, जो जिंदगी की सहूलतें हासिल होती हैं वो जाहिर है इसी के नतीजे में हासिल होती हैं। सबसे बड़ी चीज़ तो अमन है, मुदाफ़त है, जो इंसान की बुनियादी ज़रूरतों में से रियासत ये फराहम करती है। इसमें इख्तलाफ हो सकता है कितनी टैक्सेशन होनी चाहिए कितनी नहीं होनी चाहिए, हमारे लिए अल्लाह ताला ने खुद इसका एक ज़ाब्ता मुकर्रर कर दिया है। इसमें मैंने ये बात बड़ी वजाहत हर जगह कह दी है कि जब आप टैक्स दे देते हैं तो आप अपनी ज़कात उसमें से मिना कर ली, यानी वो अदा हो गई है हकीकत। बस हिसाब कर लीजिए कि अल्लाह ने जितना कुछ चाहा था क्या उतना अदा हो गया है, कम है तो अभी देना है आपको, और अगर रियासत ने उससे ज़्यादा ले लिया है तो अदा हो। ये वही जिम्मेदारी है, ज़कात भी असल में रियासत के नज़म को चलाने के लिए लाने के लिए, वो खुदा की तरफ से मुकर्रर करदा टैक्स है कि मुआशरे का ये हक माना जाए। तो वो अगर आपसे यहाँ की रियासत ले रही है या कोई भी रियासत जिसमें आप रहते हैं तो उसको उसके जज्बे से दे जैसे कि देना चाहिए। हमी साहब, जैसे कि आपने फरमाया कि हमें जब हम हलफ लेते हैं इस मुल्क का शहरी बनते हैं तो हमें कानून का एहतराम करना चाहिए और हमें इस कानून को जो है वो भी ओबे भी करना चाहिए। तो उसमें यह है कि जब एक जंग होती है मुसलमानों के खिलाफ और ये हमें कहते हैं कि हमारे साथ चलो और मुसलमानों के साथ जाके जंग करो, तो उस वक्त हमारा जो है वो रिएक्शन या हमारा अमल क्या होना चाहिए? जंग अगर हुकूमत पाकिस्तान भी कहे कि हम जंग करने जा रहे हैं तो जंग में असल में हमें दूसरे को मारना होता है, ये तो मालूम है, जंग इस चीज़ का नाम है कि आप किसी आदमी की जान लेनी है। तो वहाँ भी पहला सवाल ये होगा कि जंग दुरुस्त है या नहीं, ये मुल्क के हिसाब से नहीं देखी जाती, इस लिहाज से देखा जाता है कि जंग करने का जिन लोगों ने फैसला किया वो पाकिस्तान की हुकूमत है, सऊदी अरब की हुकूमत है, कोई भी है कि ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत, तो जंग जायज़ है या ना जायज़, जंग में पहला सवाल ये है। जंग में ये सवाल मुसलमान के लिए कोई सवाल नहीं है कि वो जंग अमेरिका कर रहा है या पाकिस्तान कर रहा है या ऑस्ट्रेलिया कर रहा है, जंग जायज़ है या नहीं जायज़ है तो आप ज़रूर उस पर लबैक कहिए, उसका वही अजर होगा जो खुदा की राह में जिहाद का है। और जंग नाजायज़ है तो फिर वो सैयद मुनव्वर हसन अगर पाकिस्तान के अमीर मोमिनीन हो तब भी नाजायज़ है, फिर मार खा लीजिए, जेल में चले जाइए, जंग में आप नहीं जा सकते। जायज़ और नाजायज़ का बड़ा सादा उसूल है, क्या जंग जुल्म के खिलाफ हो रही है या खुद जुल्म करने के लिए हो रही है, और वो फैसला आप ही को करना है और आपके अपने फैसले पर आपकी शमूलियत। इस्लामी कानून की रूह से अगर बाकायदा आर्मी के एक सिपाही को भी ये पूरी तरह शरे सदर हो गया है कि ये जंग जालिमाना है तो उसे बंदूक फेंक देनी चाहिए, किसी इंसान को जालिमाना तौर पर मारा नहीं जा सकता, कोर्ट मार्शल हो जाएगा, उसका नतीजा बहुत है जब भी आप कोई काम करते हैं, यानी ये नतीजा बहुत ना चाहिए, किसी को मार नहीं सकते आप जब तक आपका इत्मीनान नहीं है कि मैं मारने का करता हूँ, फिर उसका नतीजा बहुत है। और ये हरकतें जो हमारे यहाँ होती है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब जो है वो कहते हैं अंधे होते हैं फौजी कि वज़ीर-ए-आज़म का घर है इसके दरवाजे के ऊपर चढ़ जाए जाते हैं, उस वक्त बंदूक करो खुद आर्मी चीफ की तरफ जाना चाहिए, ये कोई डिसिप्लिन नहीं। आईन कानून के दायरे में रहते हुए जुर्म के खिलाफ इत्मीनान होना चाहिए, वरना शाइस्ता माजरत कीजिए वापस आ, वो कहते हैं इसके नतीजे में सजा होगी, ये बिस्मिल्लाह बहुत अच्छी, मार कैसे सकते हैं हम किसी चीज़ को, असल में देखिए कुछ चीज़ें वो हैं जिनका ताल्लुक किसी दूसरे की जान माल आबरू को नुकसान पहुँचाने से नहीं है, उनमें आपको वसी इख्तियार होता है, बहुत सी बातें मानते हैं गलत भी मान लेते हैं, जहाँ दूसरे के खिलाफ ये मामला हो रहा है वहाँ इसकी, यानी एक डाकू अगर मेरे घर में दाखिल होकर ये कहता है
कि तुम ये एक खातून है इसके साथ बदकारी करो कि जान दे दी जाएगी, बदकारी नहीं की जाएगी, ये नहीं हो सकता। ये सर दो तीन क्वेश्चन हैं तो आप उनको भी वजाहत करते हैं। सो एक तो चीज़ यहाँ ऑस्ट्रेलियन सिस्टम में, टैक्स सिस्टम में एक चीज़ है टैक्स डिडक्शन। सो अगर आप कोई डोनेशन करते हैं यू कैन क्लेम अ टैक्स डिडक्शन। तो अगर वजाहत करें आपके जहन में कि टैक्स डिडक्शन क्लेम करनी चाहिए कि नहीं चाहिए, एक तो ये सवाल है। हुकूमत ने जो आपको सहूलतें दी हुई हैं जो कानून के दायरे में है उनसे फायदा उठा रहे हैं, वो कानून हुकूमत ने बना रखा है। यानी अगर आप धोखा दे रहे हैं तो ये अलग बात है, अगर ऐसा नहीं है टैक्स डिडक्शन जस्ट फॉर क्लैरिफिकेशन, पैसे जैसे अगर मैंने टैक्स दिया है तो वो पैसे उसमें से कुछ मुझे वापस मिल जाते हैं, तो वो हुकूमत के फुली परमिसिबल लेजिटिमेट रूल्स हैं जिनके और गाइडलाइंस हैं। जी हर जगह होते हैं, पाकिस्तान में भी, दुनिया सारी दुनिया में जो टैक्सेशन का निजाम जहाँ जहाँ भी है वहाँ पर ये होता है। इसी तरीके से वो चीज़ें कि जिनमें आपको कुछ सहूलत मिल सकती है कानून के दायरे के अंदर, वो आप सहूलत हासिल की। दूसरा सवाल ये है माजद के साथ पहले से, इफ आई एम गुड फ्रेंड, मैंने जिंदगी में देखा है कि मोस्टली जितने भी मस्जिद के प्रोजेक्ट हैं दे इवेंचुअली एंड अप इन अ डिस्प्यूट बिटवीन द मुस्लिम कम्युनिटी, चाहे वो अरबी हो पाकिस्तानी हो। आजकल बड़ा एक मसला चल रहा है हमारे यहाँ, बहुत बड़ी मस्जिद है, उस सिलसिले में बताएं कि अगर मुझे पता है कि अगर अभी नहीं लेकिन 5 साल बाद ये झगड़ा फसाद होगा, शुड आई कंट्रीब्यूट? अगर आपको पता है तो करीब नहीं जाना चाहिए। जो आज आज आपका जो इल्म है उसकी बुनियाद पर आप फैसला करेंगे, लेकिन उसमें पूरा इत्मीनान होना चाहिए कि आप ठीक फैसला कर रहे हैं। जाहिर है कि ये फैसला मैं तो आपकी जगह नहीं कर सकता ना, आप ही हालात से वाकिफ होंगे। अगर आपका इत्मीनान हो गया कि ये चल रही है, फितने की तरफ बात बढ़ रही है, उससे दूर चले जाए। वही जो रिसालत को आप ने फरमाया था ना, देखिए हजरत हुज़ैफ़ा की जो आपके साथ गुफ्तगू है वो बड़ी चश्मकुशा है। यानी आपने ये कहा कि जब मुसलमानों का कोई नज़्म इज्तिमाई कायम हो जाए और कोई शख्स उससे एक बारिश के बराबर भी बाहर निकलने की कोशिश करेगा, कैसे एक स्टेट कायम हो गया है और आप उसको तोड़ने की कोशिश करते हैं, या नज़्म कायम हो गया और आप बगावत करने की कोशिश करते हैं, तो मैं माता मीतन जाहिरिया, वो जाहिरियत की मौत पड़ेगा, इस्लाम पर उसकी मौत नहीं होगी। ये सख्त बात आपने फरमाई और दो तीन असालीब में फरमाई। तो उन्होंने पूछा जी कि अगर मुसलमानों का नज़्म इज्तिमाई ही ख़त्म हो जाए किसी वक्त, मुख्तलिफ गिरोह उठ खड़े हों, ऐसी अनार्की की सूरत पैदा हो जाए, तो अब उसके बाद आज का हमारा जो इल्म कलाम है उसमें हमारे रहनुमा जवाब देते हैं कि फिर आप भी अपनी एक जमात बना के झंडा उठा खड़े हो जाए। हुज़ूर ने यह जवाब नहीं दिया, आपने फरमाया कि फिर कोई जंगल में दरख्त की खोल तलाश करो, हाँ वहाँ जाके तुम्हें उसकी शाखें चबा कर जिंदगी बसर करनी, उससे दूर नहीं होना, किसी फितने में शामिल नहीं होना चाहिए। ये आपने फौज के सिलसिले में काफ़ी सवाल, फौज के सिलसिले में कहा कि अगर फौज रिवोल्ट करती है, अगर रिबेल कर दिया अगेंस्ट द गवर्नमेंट, आर्मी शुड लोअर सोल्जर्स शुड अपोज इट, लेकिन फौज में या किसी भी एक माशरे में एक अहद दिया जाता है। दूसरी बात यह है कि आपको जिसमें आपने कहा अगर आप एक लॉजिक देखें, आपको पता है कि आपके हुक्मरान करप्ट हैं, अगर फौज उनको हटाने की कोशिश कर रही है तो उनका साथ देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? फौज को हक किसने दिया? हमने तो जब उनको फौज में भर्ती किया था तो उनसे हलफ लिया था कि आप कभी इस तरह की हरकत नहीं करें। आपको मालूम है कि आपकी फौज में जब कमांडेंट चीफ हल्फ उठाता है तो उसमें यह अल्फाज शामिल है कि मैं सियासी उमूर में कभी कोई मुदाखलत नहीं करता। लेकिन इसका सवाल के साथ ये भी हल्फ होता है कि मैं पाकिस्तान को अंदरूनी या बैरूनी दुश्मनों से हिफाजत दूंगा। मैं इट्स अ डिबेटेबल थिंग, सिविल गवर्नमेंट के हुक्म पर उसके बगैर एक कदम भी अगर वो उठाता है तो वो इस्लामी कानून की रूह से हाई ट्रीजन का इर्तकाब करता है, जिसकी सजा कुरान ने मौत मुकर्रर कर दी। वो मुलाजिम है हमारा, इससे ज्यादा उसको कोई हैसियत। तो फिर क्या किया जाएगा? हुक्मरान करप्ट हों तो फिर क्या किया जाए? राय अम्मा को हमारे कीजिए, हुक्मरान करप्ट नहीं होते, कौम करप्ट होती है। हम मुसलमानों का ये मिजाज बन गया है कि हम कहते हैं हम झूठ बोलेंगे, बदयानती करेंगे, मिलावट करेंगे, धोखा देंगे, फरेब देंगे। हुक्मरान अबू बकर सिद्दीक होना चाहिए। जैसे मस्जिद में इन्होंने बड़ा अच्छा सवाल किया, ये
वो, लेकिन जो ईमेल आती है उसमें तो लिखा होता है जन्नत में प्लॉट बुक कराइए अपने लिए। मुझे तो ऐसी आती है पता नहीं, जन्नत में प्लॉट बुक कराने का पूरा लेवल मैंने ध्यान कर लिया, हमें जाके सुन लीजिए, ये इस तरह नहीं बुक होता। रवि साहब 1971 के वार में बांग्लादेश का गैस जमात इस्लामी ने आर्मी का साथ दिया था, और इवन वो लड़कियों के स्कूल में भी गए थे जमात इस्लामी के आदमी, और बहुत कुछ किया था, क्या ये जायज था? जायज ना जायज होना तो बहुत बड़ी बात है, ये तदबीर के लिहाज से भी बड़ा हलाकत खेज एकदम, ऐसा नहीं करना चाहिए। ज़कात का आप हिसाब करें ना कि आप पर क्या ज़कात आ रही थी। फर्ज कीजिए कि आपके ऊपर $10,000 ज़कात बन रही थी, आप अपने अब टैक्स का हिसाब करें। अगर आपने हुकूमत को 8,000 टैक्स दिया है तो अभी 2 बाकी है, खुद दे दीजिए, वो फिर आप अल्लाह की राह में खर्च कर दीजिए कहीं जहाँ भी देना चाहते हैं। और अगर आपने 20,000 दे दिया तो अदा हो जी, ज़कात माल में 2.5% है, हाँ वो आपकी ज़ेवरात यानी सोने की सूरत में है, चांदी की सूरत में है, आपके पास रुपया पड़ा हुआ है, बचत आपकी है, कोई प्लॉट आपके पास है, जो भी कोई माल की सूरत में आपके पास है, उस सब के ऊपर 2.5% साल की ज़कात होती है। उसका दिन मुकर्रर करना चाहिए, वो मुकर्रर दिन पर आयद होती है हर आदमी, और पैदावार की सूरतों में ज़कात 5%, 10% और 20%। ये तीन चीज़ें ज़कात से एग्जम्प्ट हैं, आपकी ज़ाती इस्तेमाल की चीज़ों पर ज़कात नहीं होती, तो ज़ाती इस्तेमाल के जो आम पहनने के ज़ेवरात होते हैं उन पर भी ज़कात नहीं होती, ज़ाती इस्तेमाल की किसी चीज़ पर ज़कात नहीं है, वो आपके घर का फर्नीचर है या आपकी ज़ाती इस्तेमाल की गाड़ी है या आपका घर है जिसमें आप रहते हैं, इन पर ज़कात नहीं होती। जो निसाब बना दिया जाए, हर टैक्सेशन में एग्जेंप्शन होती है कि इतने पर नहीं होगी, वो हमारे यहाँ भी है, जैसे सोने चांदी के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक निसाब बना दिया था, तो जो एग्जेंप्ट है उस पर नहीं होगी, यानी निसाब से कम पर ज़कात आए नहीं होगी। और तीसरे ये कि जब आप कोई पैदावारी यूनिट कायम करते हैं तो उसमें जो आमिले पैदावार है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, उन पर ज़कात नहीं होगी। जैसे आपने हज़ारों एकड़ ज़मीन खरीद ली और अब उस पर आप काश्त कर रहे हैं, तो वो ज़मीन असल में अब आमिले पैदावार हो गई है, तो उसकी पैदावार पर 5-10% ज़कात होगी मुख्तलिफ सूरतों में, अब ज़मीन की कीमत पर ज़कात नहीं होगी। आपने एक फैक्ट्री लगा दी है तो जो चीज़ उसमें प्रोड्यूस हो रही है उस पर 5-10% के हिसाब से ज़कात होगी, अब उस फैक्ट्री की अपनी कीमत पर ज़कात नहीं होगी। तो ये तीन चीज़ें एग्जेम्प्ट हैं, बाकी हर चीज़ पर ज़कात। जी मेरे नज़दीक 10% ज़कात होगी, जो आप प्लाजे बनाते हैं, मकान आप बनाते हैं, आप कोई स्कूल कॉलेज खोलते हैं उसमें फीस लेते हैं उस पर भी 10% ज़कात आयद हो जाएगी, आप डॉक्टर हैं और फीस लेते हैं उस पर भी 10% ज़कात। खास वक्त पे नजर नहीं चलती है, आपने अपने कारनामों से मकाम हासिल कर लिया। सूद देना बिल्कुल हराम है, सूद लेना बिल्कुल हराम है, देने में कोई कबाह नहीं, ये मैं लिख चुका हूँ, आप अगर चाहें तो मेरा वो आर्टिकल पढ़ लें, अंग्रेजी में भी है। बिल्कुल आराम है, एक पाई भी आपके पैसे सूद की आनी नहीं चाहिए, देने में खाना हराम, खाना हराम नहीं, सूद लेना हराम है। मुझे आपसे खैरात और ज़कात के बारे में पूछना था, क्या हम गैर मुसलमानों को दे सकते हैं ज़कात और खैरात, या सिर्फ मुसलमानों को ही देना होता है? मेरे लोगों से डिस्कशंस में मैंने ये सुना कि मैं देती हूँ गैर एनजीओज और जितनी भी हैं कम्युनिटीज़ उनको भी देती हूँ और पाकिस्तान ही भेजाती हूँ, तो मेरे ये सुनने में आया कि आपको गैर मुसलमानों को नहीं देनी चाहिए ज़कात। सदकात जो भी आप खुदा की राह में खर्च करें उसमें उसूल ये है कि आपके जो करीबी लोग हैं वो ज़्यादा हकदार हैं,
उसके बाद आगे के लोग, तो अगर आपके करीब में मिसाल के तौर पर आपका ड्राइवर ईसाई है, वही सबसे ज्यादा आता है। इसका मुसलमान और गैर मुसलमान से जरूरतमंद असल चीज है, और आपका कितना करीबी ताल्लुक है उसके साथ, इसमें प्रायोरिटी इस तरह मुकर करती है। मेरा यहाँ पे मस्जिदों के माहौल के मुताबिक सवाल है कि यहाँ पे खासतौर पे सिटी में जो बहुत लिमिटेड मस्जिद तो नहीं है, मसल्ले हैं वो, और वहाँ पे फादर कुछ ऐसे खतीब आ जाते हैं जो फिर इंतहाई नफरत अंगेज गुफ्तगू शुरू करते हैं, ऐसे गुफ्तगू करते हैं कि आप उनसे कहीं आम जिंदगी बात करना ही पसंद करेंगे। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि क्रिसमस में विश करना क्रिश्चियंस को हराम है, तो कुछ रिडिकुलस तरह की चीज़ें कहते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में क्या इस तरह के लोगों के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ है, जबकि आपका दिल इनकी बातें कबूल नहीं करता? ये जो है ना, किसी के पीछे नमाज पढ़ना, इसका मेरे नज़दीक कोई ताल्लुक नहीं है कौन खड़ा है। नमाज आप अल्लाह ताला की पढ़ते हैं, लेकिन एक शख्स, और नमाज का मतलब यह है कि मानने में एक जगह नमाज पढ़ने का बंदोबस्त किया गया है, खुदा का शुक्र है एक जमात मिल गई मुसलमानों के दरमियान जाके नमाज पढ़ लें। इसमें ये मैं तो कभी देखता भी नहीं कि कौन आदमी आगे नमाज पढ़ा है, जो भी पढ़ा है ठीक, उसकी नमाज उसके परवरदिगार को चली जाएगी, मेरी मेरे परवरदिगार को चली जाएगी, इस पर अल्लाह मुझे महफूज नहीं करेगा। तो नमाज के बारे में तो कभी ये सवाल ही ना कीजिए। नमाज आदमी को इत्मीनान के साथ पढ़नी चाहिए, नमाज में कोई दूसरे की नमाज से कोई नक्स वाकई नहीं होता। भाई इमाम ने बेवजू नमाज पढ़ाई, मेरी नमाज को क्या हुआ है, मैंने तो बेवजू करके पढ़ी। आपको पता है कि इस शख्स के हालात इस तरह के हैं, और ये वो भी ख्याल के नमाज से क्या तरह, नमाज में कोई खराबी नहीं पैदा की, ख्यालात पर बाद में गुफ्तगू कर ले। मुसलमान लोग एक नज्म है उसके तहत हम मिलकर नमाज पढ़ते हैं, बस नमाज खत्म हो, नमाज के दौरान में वो बात अगर ऐसी हुई है तो देख लेंगे फिर, लेकिन नमाज पढ़ेंगे बाकी उसके बाद बात करते रहेंगे। और इसमें भी परेशानी होनी चाहिए, जिस तरह का मजहबी इल्म पैदा करते हैं वैसे ही हमारे उलमा है, ऐसी ऐसा नहीं है कि हमने तो आम के पौधे लगाए थे लेकिन कीकर उग पड़ा है। मैं मजहब और मजहबी इल्म के बारे में राय रखता हूँ कि अगर आदमी सच्चाई की बात कहने की हिम्मत न रखता हो तो उसे नमक मिर्च की दुकान खोल देनी चाहिए। इसमें तो अभी मैं आपको बता के फारिग हुआ हूँ कि ये तो कायम बिल्किस खोने का तकाजा करता है आम आदमी से भी, बजाय कि आदमी दीन का इल्म रखता। हम सब सवालों की नौयत से ये पता लगा, और वैसे भी मतलब हमें ज़्यादातर लोग पाकिस्तानी हैं, कि हमारी जनरली ये बड़ी आम सी आदत है कि हमारे पास पैसे हैं देने को, सदका हो खैरात हो ज़कात हो, तो हम सबसे पहले मस्जिद चले जाते हैं कि मस्जिद को दे दिए जाए, कि हमें नहीं पता कि किसको मिलने, मस्जिद के हवाले कर दो और वो कर लेंगे जो करना है, या मदरसे के हवाले कर दो या यतीम खाने के हवाले कर दो। मतलब हमारी ये आदत सी बन चुकी है, और हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में भी मेरे ख्याल में हर मस्जिद के पास जितने उनको पैसे दरकार हैं उससे ज्यादा ही हैं, जिसकी वजह से उन्होंने ऐसे मदारिस भी कायम किए जो आज हमें यहाँ तक पहुँचा चुके हैं। तो मतलब आपकी नज़र में जिन लोगों के पास ज़कात है, सदकात है, खैरात है, जो भी उन्होंने देना है, मस्जिद और मदरसे के अलावा हमारी हमारे मुआशरे को अब किस चीज़ की ज़रूरत है कि हम उसमें लगाएंगे पैसे? गुर्बत बहुत ज़्यादा है जैसे, उसके अलावा हर आदमी अपने गिरदो पेश के माहौल का सबसे पहले जिम्मेदार है। आपको अगर कोई रुपया खर्च करना है तो आप सबसे पहले ये देखेंगे कि आपके अज़्ज़ा अकरबा रिश्तेदारों करीबी लोगों दोस्तों आपके अहबाब आपके यहाँ काम करने वाले लोगों में कौन हकदार है, उनकी ज़रूरत को पूरा करना आपके ऊपर फ़र्ज़ है। इसके बाद किसी मजहबी दीनी खिदमत में आप जाते हैं, बच गया है अब जाएंगे, इसलिए कि वो नफल है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है आपका करीबी माहौल। सबसे पहले ये देखना चाहिए, ऐसा तो नहीं है कि बहन के बच्चे जो है वो फीस भी नहीं दे पा रहे, या हमसाया अपने घर में इलाज भी नहीं करा पा रहा और आप मस्जिद बना रहे हैं। दीन में ये तरतीब नहीं है। पहले आप गिरदो पेश के माहौल में देखेंगे वहाँ क्या ज़रूरत है, वो पूरी हो गई, अब भी आपके पास अल्लाह का कुछ दिया है, अब आगे तो ज़कात रिश्ते करीबी रिश्तेदारों में भी दी जा सकती है, अपने वालदैन को भी दी जा सकती है। कुरान मजीद ने लफ्ज में बयान कर दिया है बैठा करें
कैमरा भी संभालना होता है, वो अब कुरान की आयत का हवाला देते हैं। वैसे तो बीवियां कमा रही होती हैं, वो नहीं देती, मैंने गुंजाइश पैदा कर दी है। अब आप ज़कात के मुस्तक हो तो अब मैं यह नहीं कि जाके कोर्ट कर सकता हूँ आपको, ज़कात के मुस्तक हो जाओ। हाँ, ये बात नफके की जिम्मेदारी आप पर है, आप उसको ज़कात नहीं दे सकते, बीवी आपको ज़कात दे सकती है। वो कुरान की आयत का हवाला देने लगे थे वालिदैन के साथ, पहले वालिदैन जो कुछ भी तुम अल्लाह की राह में खर्च करते हो उसका सबसे पहला हक जो है वालिदैन और तुम्हारे करीबी अज़ीज़ों का, उसी उसूल पर मैंने आपको ये बताया जी। अमदी साहब, ये सूद के बारे में थोड़ी सी ख्वाहिश है कि जना आप जब सूद देते हैं तो कहीं वो सिस्टम को आप प्रमोट तो नहीं करते, उस जगह बैंक में पैसे रखते हैं, काफी कर रहे होते हैं। लेकिन है एक थोड़ा सा वो तो है ना कि आप एक सिस्टम को प्रमोट किया, अच्छी बात ना दीजिए, लेकिन ये कोई हराम हलाल का मसला नहीं है। इस्लाम असल में उतनी ही जिम्मेदारी डालता है जिसको इंसान उठा सकता है, यानी ये मंतिक अगर इख्तियार कर ली जाए तो फिर सिस्टम को प्रमोट करने की लय बड़ी दूर तक चली जाए, शायद कुछ भी नहीं कर सकेंगे आप, इस हॉल से शायद उठना पड़ जाए, क्योंकि मंतिक तो बड़ी बेरहम होती है, पता नहीं कहाँ जाएंगे। तो फिर वो सारी बातें जो इसी रेफरेंस से निकलती है कि बैंक में काम नहीं करना चाहिए, बैंक के सिस्टम को सपोर्ट करिए, दो बातें बिल्कुल अलग अलग हैं। जो आदमी बैंक में काम करता है वो सिस्टम का सपोर्टर होता है, वो उस निज़ाम को चलाने वाला आदमी होता है, उसमें आपको कोई अच्छी जगह मिल जाए तो बेहतर है, ना करें। लेकिन सूद देने में कोई बिल्कुल कोई मसला नहीं, सिस्टम की सपोर्ट नहीं, आपकी एक जरूरत है, सोसाइटी पूरी नहीं कर पाती, आप नहीं पूरी कर पाते, आप कर्ज लेने के लिए जाते सब कुछ। और दूसरा एक और बात भी समझ लीजिए कि सूद जो है वो कंज्यूमेबल चीज़ों में होता है, यूजेबल चीज़ों में नहीं होता। मसलन आपने अगर मकान ले लिया है, जैसे कि मॉर्गेज पर लोग लेते हैं, ये गाड़ी ली है, इसमें तो सूद का सवाल ही नहीं होता। तो बैंक में काम करने वाले सिस्टम को सपोर्ट कर रहे हैं, वो तो कर रहे हैं, उसके लिए तो कोई दलील की जरूरत नहीं है, और क्या कर रहे होते हैं उसमें तो नजर आ रहा है कर रहे हैं। अच्छी बात है, मैंने लिख लिया इसके बारे में, आप मेरा सूद के ऊपर जो आर्टिकल है ना बहुत मुख्तसर सा है, उसको पढ़ लीजिए, उसमें मैंने इन सारे मामला कॉन्ट्रैक्ट अच्छे करने चाहिए लेकिन अगर मजबूरी है कि नौकरी भी चाहिए और कोई और नहीं, और यही है ये सारी बात है। अच्छा, मजबूरी के अपने इस्तेसना हो, देखिए एक होता है जर्म रसूल, फिर उसमें मजबूरी होती है, बस बहुत सी जगहों के ऊपर ये क्योंकि सिस्टम चल रहा है और लोगों के लिए आसान नहीं है, बेरोजगारी भी बहुत है, तो ये मजबूरी का एक दूसरा कानून, इस चीज को मजबूरी में कितना दोबारा किया जाए। तो देखिए कि जो हराम खाना है, मसलन सूद लेना है, वो उस वक्त हलाल होगा जिस वक्त जान पर बनाएगी, लेकिन बाकी चीजें आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाए, मुश्किल हो गए इतनी दोबारा कर ली जाएगी। तो बड़ा प्रैक्टिकल असल में उसलूब है दीन का, जब आप उसके अंदर उतर के उसको देखते हैं। कंज्यूमेबल पे सूद होता है, यूजेबल पे नहीं होता, यूजेबल पे जो कुछ आप दे रहे थे वो कराया होता है। तो कंज्यूमेबल क्या है, कोई मिसाल दें सर। पैसे लाएंगे तो इस्तेमाल कर ही नहीं सकते, फना हो जाएंगे, जाके कुछ खरीद लाएंगे। लेकिन आप, लेकिन मैंने आपको आपसे आपने आपसे 1.5 करोड़ रुपए का घर है आपका, मैंने आपसे किराए पर लिया, तो ये यूजेबल है, आप मुझे सुबह कहेंगे मैं शाम को खाली कर दूंगा। नहीं, लेकिन हम कोई भी कर्ज लेते हैं वो यूजेबल के लिए भी मोस्टली लेते हैं। यूजेबल में तब्दील हो गया है कर्ज लेके, यानी आपका वायदा क्या हुआ है। मसलन इस वक्त गाड़ी के मामले में ये होता है कि बैंक उसकी मलकियत के कागजात रख लेता है, नहीं देता आपको, और उसके ऊपर जो जायद ले रहा होता है उसका किराया है, वो कुछ नहीं है, उसको कोई एतराज नहीं होता। भाई साहब ने पूछा था बिजनेस विश करने का, उसके बारे में बताइएगा क्या आपके।
आपको हजरत मसीह की पैदाइश की कोई खुशी नहीं रंज हुआ होगा क्यों पैदा हुए भाई, मसीह अपने पैगंबर जो हमारे भी पैगंबर हैं उनकी पैदाइश की खुशी मना रहे हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम क्या है? लेकिन जरूर बात देनी चाहिए कम से कम, ये तो ये इसका इसी क्वेश्चन का फर्दर एप्लीकेशन है जो कि जो जैसे इंडिया में रहते हैं होली भी होती है, वो आई डोंट नो कि उसका रिलीजियस बैकग्राउंड क्या है, लेकिन इट्स अ कल्चरल थिंग, तो कल्चर में तो जब आप ग्रो करते हैं तो इट्स मोर ऑफ अ कल्चरल थिंग रादर देन अ रिलीजियस। ये उसूल ये बना ना कि त्यौहार दो तरह के होते हैं, कल्चरल त्यौहार है उनमें मजहब की बहस नहीं छेड़नी चाहिए, उनमें तो अखलाक की बहस होगी तो खराबी अखलाकी तो ठीक है, और अगर कोई मजहबी त्यौहार है तो ये देखेंगे कि वो जो जिस कॉन्सेप्ट पर है वो गलत है, सही हजरत मसीह की पैदाइश तो कोई बुरी चीज़ नहीं है, इसके इसमें विश करने में क्या प्रॉब्लम। मिसाल के तौर पर ईस्टर में वो एक बयान करते हैं कि वो एक शाम थी जिसमें हजरत मसीह अपने साथियों को छोड़ के गए, वो खाना उन्होंने खाया, इसमें क्या प्रॉब्लम? ये तो हम भी मानते हैं कि ये वाकई ऐसे ही हुआ था, इसलिए दोनों में एक लकीर रहेगी ना, जहाँ पर कोई ऐसी चीज है कि जिसमें आप किसी शिर्क में शरीक, वो तो मजारों पे भी मैं जैसे मैं कहता हूँ कि नहीं जाना चाहिए शिर्क के मुताबिक, वो मुसलमान करे कोई भी करे जी, हमारे यहाँ ये नहीं किया गया कि आपको एक अछूत बना दिया गया है जी, प्रिंसिपल है, जैसे मैंने कल हराम हलाल के बारे में कहा था कि मुसलमान के अगर मेज के ऊपर भी एक हराम खाना है तो हम नहीं खाएंगे, मसीह की है कभी नहीं खाएंगे, और जायज खाना हलाल खाना उधर पड़ा है तो उसको भी खा लेंगे, कुछ छूत छात नहीं, ऐसे ही त्यौहार है सब चीज़ें, आपको देखना इसमें कोई शर्त तो नहीं है, असल में जो सबसे काबिल नफरत चीज़ है वो शर्त है, जहाँ उसका कोई आपको शायबा नजर आए हट जाए वहाँ से, और शाइस्ता मार सकते हैं उस पर भी कोई मारने पीटने की जरूरत नहीं, आपको दाई बनना चाहिए, लेकिन बाकी कल्चरल चीज़ें इनके बारे में क्या सवाल है? हम तो इस मामले में क्रिसमस के मामले में जो ज़्यादातर वो दलील देते हैं वो हदीस हदीस की है जो कुफार की या मुशरिकीन की तकलीफ के बारे में, कौन सी हदीस मतलब इसी तरह वही हदीस कोट करते हैं कि कुफार की या मुशरिकिया करो कौन सी हदीस जो है वो जायज़ ही नहीं है, इसलिए उसी बताइए मुझे खालिकुल यहूद व नसारा, इसमें क्या है वो कभी निकाल के पढ़ी आपने? रवायत ये है अबू बाबा बाहरी की रवायत है मुस्नद अहमद बिन हंबल में, रसूलुल्लाह सल्लम एक दिन अंसार के महल्ले में गए, अंसार के महल्ले में आपने देखा कि कुछ बूढ़े बूढ़े बुजुर्ग अंसारी बैठे हुए हैं और उनकी बहुत सफ़ेद सफ़ेद लंबी लंबी दाढ़ियाँ हैं, तो आपने ऐसे ही उनसे कहा कि भाई ये इतनी सफेद दाढ़ी है कोई रंग वंग लिया करो, यानी जैसे बुजुर्ग बात करते हैं, तो उन्होंने कहा कि हम यहाँ यहूदियों के पास रहते हैं तो ये तो कहते हैं कि दाढ़ी रंगनी जायज़ नहीं है, तो आपने फरमाया कि नहीं इन लोगों की इस तरह की बातों की मुखालफत किया करो, ना दाढ़ी रंगने में कोई हर्ज है, मर्जी है आपकी, ना दाढ़ी ना रंगने में कोई हर्ज है। उन्होंने कहा ये एक और बात भी कहते हैं, ये यहूदी कहते हैं कि आपको नमाज पढ़ते वक्त जूता पहनना चाहिए, जुराबें नहीं पहननी चाहिए, आपने कहा ये भी कोई एक फजूल बात है, जुराबें पहन के जूता नमाज पढ़ो या जूता पहन के नमाज पढ़ो कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, तो फरमाया कि इसमें भी इस तरह की इनकी जो गलत बातें हैं उनकी मुखालफत किया था। उसी में आखिरी सवाल उन्होंने ये किया कि ये कहते हैं कि आप तो हर हाल में मूछें बड़ी रखनी है दाढ़ी छोटी रखनी है, तो आपने फरमाया कि नहीं तुम तो मूछें माकूल रखा करो, दाढ़ी अगर बढ़ानी है तो बढ़ा लिया करो, इसमें भी इनकी मुखालफत किया था। ये बात है तो इस रिवायत का मैसेज तो ये है कि अगर कोई बिदअत दीन में दाखिल करके लोग उसको दीन बना रहे हैं तो उसको कबूल नहीं करना।